आपने देखा होगा तार पर बैठे पक्षियों को करंट नहीं लगता। क्यों? क्योंकि पक्षी एक ही तार में बैठते हैं। क्योंकि बिजली को भी पता है कि अपना ही बंदा है तो उसको नहीं मारती। इसको ऐसे समझो, आपके पास एक गर्लफ्रेंड है और आप दूसरी के चक्कर में पड़ गए और दूसरी वाली को भी पता चल गया कि इसकी ऑलरेडी गर्लफ्रेंड है और पहली वाली को भी पता चल गया। करंट तो लगेगा ना प्यारे, झटका तो मिलेगा ना। तो एक में ही खुश रहो। ऐसे ही बिजली के तार के साथ होता है। एक तार में बैठे पक्षी बॉडी से करंट घूमकर चला जाता है। जब तक वो दूसरा नहीं पकड़ लेते उसको करंट नहीं लगेगा। अब जाकर पकड़ मत लेना। ही।